ट्रेन की सीटी बजते ही आरुषि प्लेटफॉर्म पर उतरी। उसके कंधे पर भारी बैग और हाथ में एक पुरानी स्केचबुक थी। गांव की हवा में मिट्टी की सौंधी खुशबू थी और कुछ और भी जो वो समझ नहीं पाई। बेटी, इस गांव की मिट्टी शहर जैसी नहीं है। यहाँ अंधेरा गहरा होता है। जंगल की तरफ अकेले मत जाना। वहाँ पुरानी चीजें दफन हैं जो जाग जाती हैं। दादाजी, आप भी ना, ये भूत प्रेत की कहानियाँ आप सिर्फ फिल्मों में अच्छी लगती हैं। मैं यहाँ पेंटिंग करने आई हूँ, डरने नहीं। जिज्ञासा अक्सर डर से बड़ी होती है। खंडहर की धूल के नीचे दबी आरुषि को एक किताब मिली, चमड़े से मढ़ी हुई, ठंडी और रहस्यमयी। जो मेरी छाया को छुएगा, उसकी छाया उसे छुएगी। अजीब चित्र है, जैसे परछाइयाँ इंसानों से अलग होकर जी रही हों। ये मेरे अगले स्केच के लिए परफेक्ट है। आरुषि, तूने वो खंडर देखा ना? वहां मत जाना। सदियों पहले एक जादूगरनी को गांव वालों ने जिंदा जला दिया था, क्योंकि वो सायों से बात करती थी। उसने मरते वक्त कहा था, मेरी छाया तुम्हारी छाया बन जाएगी। अरे यार विक्रम, तुम भी दादाजी की तरह सुपरस्टिशन फैलाने लगे। ये सब बस इत्तेफाक है। अब खौफ ने आकार लेना शुरू कर दिया था। गांव के मोहन चाचा गायब हो गए थे, पर उनकी चीख आज भी उस दीवार पर कैद थी जहां सिर्फ उनकी मुड़ी हुई परछाई बची थी। आरुषि, अब भी वक्त है। वो किताब वापस कर दे। गांव खत्म हो रहा है। देख तेरे स्केच, ये इंसान नहीं दानव लग रहे हैं। नहीं विक्रम, ये कला है। देखो, ये छायाएं कितनी जीवंत हैं, जैसे ये मुझसे बात करना चाहती हो। मेरी परछाई, तुम हिल क्यों रही हो? मैं तो शांत खड़ी हूँ। तूने मुझे पन्नों से जगा दिया आरुषि। अब मुझे इस दीवार की जरूरत नहीं। अब मैं आजाद हूँ। दादाजी बचाओ, ये आईने से बाहर आ रही है। हे भगवान, ये वही है, जादूगरनी की रूह। बेटी, वो किताब जला दो। आरुषि, भागो। रोशनी हमें नहीं बचा पाएगी, क्योंकि रोशनी ही तो छाया बनाती है। हमें खंडहर जाना होगा। श्राप वहीं टूटेगा। अगर मैं गई तो तू भी जाएगी आरुषि। हम अब एक हैं। अगर तुम्हें कैद करने की कीमत मैं हूँ तो मुझे मंजूर है। अंधकार को अंधकार में विलीन होना होगा। आरुषि, चित्र पूरा करो। सूरज उगा, पर गांव में वो रौनक नहीं थी। विक्रम और दादाजी सुरक्षित थे, लेकिन आरुषि। दादाजी, वो देखिए। श्राप टूटा या एक नई शुरुआत हुई। अगली बार जब तुम अपनी परछाई देखो तो जरा गौर करना, कहीं वो तुम्हारी नकल करने के बजाय तुम पर हंस तो नहीं रही।